तो हे गाइस, क्या हाल चाल। तो गाइस, आज के वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं इस 3D प्रिंटेड पजल को। तो चलिए गाइस, स्टार्ट करते हैं। और ये लास्ट पीस। तो ये बन चुका है एक परफेक्ट क्यूब। तो गाइस, आपको कैसा लगा ये वीडियो? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए और अगले वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।